वालेकुम व्यूवर्स क्या हाल चाल हैं आप सबके उम्मीद है कि आप ठीक होंगे आ, तो आज मैं आपको इस तरह की गुम लेस लगाने का तरीका बताऊंगी आजकल दुपट्टों में और चौक्स में और शर्ट के पैनल में ये बहुत इन है ये देखें इस तरीक़े की गुम लेस बहुत अच्छी लगती है ये एक दुपट्टा दुपट्टा रखा है मेरे पास और ये वाला मैं आपको तैयार करके कि कैसे मैंने ये ये देखें तैयार किया है तो इसमें मुख्तलिफ़ तरीक़े होते हैं डिफरेंट तरीक़ों से लोग लगा लेते हैं जैसे भी आसानी हो सिलाई में इतना हार्ड एंड फ़ास्ट रूल नहीं होता कोई भी आ, कुछ टेक्निक्स हैं जो हमें फ़ॉलो करनी होती हैं उसके अलावा कई मुख्तलफ़ लोग मुख्तलिफ़ तरीकों से अपला आ, ये लेस भी लगाते हैं तो इसमें मेरे पास इस दुपट्टे में ये बॉर्डर इसके साथ था अभी मैं आपको अभी आप आगे देखेंगे ये डेढ़ दे, डेढ़ दे, इंच दे, का एक्स्ट्रा कपड़ा था तो मुझे इसके लिए कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी ये ऐसे ही लग रहा है जैसे इसके पीछे फिनिश कर फिनिशिंग के लिए शादी ये पट्टी लगाई गई है हालांकि नहीं आ, लेकिन ये जो है इसी के साथ बढ़ता हुआ बॉर्डर था मुझे ये यहाँ तक करना था पूरा तो मैंने इसके आगे एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लगाया और मैंने इसी को मोड़ के इसी के साथ ही इसको तैयार किया है तो अभी आप देखेंगे कि ये किस तरीके से मैंने रेडी किया है तो चलते हैं वीडियो की तरफ तो हमने सिलाई स्टार्ट कर दिया ये लेस मैंने ली है और ये दुपट्टा जैसा कि मैंने आपको कहा था कि इसका ये बॉर्डर एक्स्ट्रा है और ये लेस देखें ये मैं यहाँ पे लगाऊंगी तो अब मैंने स्टार्ट किया है और देखें यहाँ पे मैंने सिलाई वहाँ पे रख के लगानी है मेरी सिलाई स्टिच जो आएगा वो ऐसी जगह पर आए जहाँ तक बॉर्डर मैंने रखना है तो ये बॉर्डर के ऊपर मेरी सिलाई आए तो मैं इस तरह से लेस रख के इसको लगाऊँगी ये देखें और आप कभी भी कॉर्नर से ना स्टार्ट करें थोड़ा सा कॉर्नर से आगे पीछे करके स्टार्ट करें पल्लू में से ताकि आपके चारों कॉर्नर इक्वली फिनिश में आए ये अब देखें ये मैं कॉर्नर तक आ गई हूँ देखें मैंने कॉर्नर से हट के एक इंच स्टार्ट किया तब ये कॉर्नर ग़ौर से देख लें ये यहाँ तक मैं लेस रख के आप बेहतर कि सुई भी उसके अंदर रखें मैं आपको दिखाने के लिए ऐसे रख रही हूँ ये इसको टर्न करें सुई अंदर ही है और इसको जैसे हम चौक पे पलटा लगाते हैं पाइपिंग लगाते हैं उस तरह से इसको मैंने पलट के और ये देखें सुई मेरी अभी कपड़े में ही है लेकिन कपड़ा खींचना नहीं चाहिए और ये यहाँ तक ला के इसको अच्छे से एंड पे कट करके फिनिश कर दें ये डबल सिलाई लगा लें तो ये पूरे दुपट्टे पे मैंने देखें कॉर्नर छोड़ के और थोड़ा आगे पीछे दरमियान से भी स्टार्ट कर सकते हैं बेहतर है कि पल्लू के कहीं कॉर्नर से थोड़ा सा हट के स्टार्ट करें ये मैंने क्यों बताया ये देखें आप थोड़ी देर में आप देखेंगे जब मैं कॉर्नर फिनिशिंग करूँगी तो अगर आप साइड से शुरू करेंगे तो एक कॉर्नर आपका डिफरेंट आएगा ये हमारी लेस लग चुकी है अब आप इसको प्रेस करेंगे हम इसको देखें अगर मैं इस... नहीं सॉरी ये इसको पलट लें और ये जहाँ तक आपने बॉर्डर रखना है उल्टा करके जिस साइड से बॉर्डर आपका नज़र आ रहा होगा उस तरफ आपने सिलाई लगानी है ये देखें ये जितना बॉर्डर मैंने रखना है ये देखें मैं फिर कॉर्नर से हट के शुरू कर रही हूँ कॉर्नर से पहले ये इसी सिलाई के ऊपर ही जो मेरी लेस अटैच होने की सिलाई का आ रहा है निशान उसी सिलाई के ऊपर रख के मैंने दोबारा इसको अंदर करके स्टिच कर लूँगी ये बिगनर्स के लिए इजी है ये देखें इजी वे है आसानी से इससे लेस अंदर दब जाती है ये देखें कॉर्नर चेक अच्छी तरह से देख लें ये सिलाई यहाँ पे बॉर्डर के बिल्कुल एज पे आ रही है और ये कॉर्नर आप सोई बीच में ही रख के कॉर्नर फिनिश करें ये मैं आपको दिखाने के लिए खोल के आपको मशीन से उतार के दिखाऊंगी ये यहाँ तक मैं सिलाई लाई हूँ इसको दोबारा से इसको टर्न करें जैसे आप चौक करते हैं कॉर्नर उसके उसी तरह ही करेंगे दामन चौक का लेकिन ये यहाँ पे देखें ये ये मैंने आपको दिखाने के लिए मशीन से उतारा है कॉर्नर्स को मैं आपको चारों कॉर्नर्स डिटेल में दिखाती हूँ आप बार बार रिपीट में वीडियो देख सकते हैं ये देखें यहाँ से आपने ऐसे ही कॉर्नर बनाना है तो फिर वीडियो को फास्ट कर देंगे नेक्स्ट कॉर्नर फिर आप गौर से देख लें ये देखें ये देखें, देखें। सिलाई में ये लेस गुम हो गई है ठीक है इस तरह से आएगी ये जितना पार्ट मैंने लेस का दिखाना था उस जगह पे ही मैंने उसकी सिलाई लगाई थी तो आप नेक्स्ट कॉर्नर आ गया है अब आप यहाँ पे देखें दोबारा से फिर मैं आपको दिखाती हूँ जहाँ तक ये देखें बॉर्डर तक लाई हूँ उसके बाद इसको टर्न करके यहाँ से ऐसे आई होप आपको क्लियरली नज़र आ रहा हो तो देखें और अब इसको फिर मैं फास्ट में ही दिखा देती हूँ तो अब ये नेक्स्ट दोबारा से कॉर्नर आ गया ठीक है और उसी तरह से आप इसको कर लेंगे ये देखें अब मैं इसको प्रेस से खोल के बिठा दूंगी लैस को दूसरी साइड पे बाहर की तरफ को क्योंकि हमने इसको फोल्ड ही बाहर करना है अब इसको पलट लें दोपट्टे को और जो पार्ट हमने अंदर की तरफ फोल्ड करना है पट्टी तो वो उसको ये देखें कॉर्नर को मैं ट्रायंगल में फ़ोल्ड करके प्रेस कर रही हूँ ये और इसी तरह से हमारे चौक का पलटा भी होता है ठीक है आप अंदर से चाहें तो कट कर सकते हैं जो बिगनर्स हैं उनके लिए है कि वो इस तरह ये देखें कॉर्नर से ही मैं थोड़ा सा पीछे से स्टार्ट कर रही हूँ ये देखें थोड़ा सा फोल्ड करके और ये देखें यहाँ पे आप लाकर इस तरह से ट्रायंगल अंदर फोल्ड करेंगे और यहां पे मशीन मशीन को रोक के इसके ऊपर आप मशीन चलाएं दोबारा से टर्न करें और सेम उसी सिलाई के ऊपर आपकी सिलाई आनी चाहिए जहाँ पे आपने पहले किया ये रोक के नेक्स्ट आगे से चला लें मशीन थोड़ा थोड़ा कपड़ा अंदर से फोल्ड कर रही हूँ मैंने एक ही दफ़ा फ़ोल्ड करके और इस प्रेस किया था इस्तरी किया था लेकिन जिस वक्त मैंने मशीन पे रखा तो मैंने अंदर जितना भी देना है मैं असल में बॉर्डर को फॉलो कर रही थी कि नीचे मेरी सिलाई इनविजिबल ही आए बॉर्डर में ब्लैक एक पट्टी आ रही है तो मैंने उसके ऊपर ही सिलाई चलाई है ताकि मेरी सिलाई जितनी आपकी सिलाई छुपी आएगी ये अब शाइन कर रहा था आगे मेरे ख्याल में उसकी वजह से लाइट की वजह से लेकिन जितना आपकी सिलाई इनविजिबल होगी जितनी सीम्स आपकी नज़र नहीं आएंगी उतना आपके में फिनिशिंग आएगी प्रोफेशनल होगा काम आपका तो ये अब फास्ट में देख लें नेक्स्ट कॉर्नर को भी डिटेल से देख लें एक दफ़ा और देख लें ये देखें अब ये नेक्स्ट कॉर्नर से पहले मैंने बॉर्डर तक इसको फोल्ड किया है ताकि मेरी सिलाई नीचे के बॉर्डर के ऊपर ही आए क्योंकि मैंने उसकी मैचिंग का धागा नीचे रखा है तो ये कॉर्नर ये ऐसे बनाएंगे फोल्ड करें टर्न और दोबारा से ऐसे करेंगे अब जो छोटा फोल्ड है वो कर देंगे ठीक है ये आगे ला के आप इसको छोटी सी किसी नोक नोक वाली किसी चीज़ से यूँ भी हाथ आप चाहें तो ना आगे करें तो किसी छोटी कैंची या किसी पॉइंट वाली चीज़ से पॉइंटर से आगे से आप इसको फोल्ड करके और इसका कॉर्नर बनाएं तो इस तरह से हम इसे दोबारा से इसी सेम सिलाई के ऊपर चलाएंगे मशीन और आप इसको कंप्लीट कर लेंगे ये देखें एक्स्ट्रा धागे कट करती रहा करें एक्स्ट्रा धागे कभी सिलाई के साथ साथ ही कट किया करें कि एंड में आपके कभी रह जाते हैं अगर आप एंड में कट करने के लिए छोड़ देते हैं तो बहुत ज़्यादा फिर आपको अंदर से ढूंढ के धागे कट करने पड़ते हैं तो बेहतर है जैसे जैसे आप सिलाई करें जहाँ जहाँ धागा आए कट करें ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया और मैंने यहाँ पे डबल स्टिच कर दिया तो ये देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छा लग रहा है पीछे पट्टी भी इसकी बहुत अच्छी लग रही है प्लेन पट्टी इसकी शलवार की मैचिंग का ही है इसी तरह की इसकी ट्राउज़र का कलर है जो पट्टी हमने बैक पे इसकी फ़ोल्ड की है तो जब ये तो इसके साथ पट्टी गिवन थी बग़ैर इस तरह का दुपट्टा हो जिसके साथ ना हो तो वो भी मैं आपको शेयर करूँगी फाइनल लुक देख लें ये देखें सिलाई मैंने ऐसे इसके बॉर्डर में है कि वो इनविज़िबल हो जाए नज़र ना आए ठीक है तो ये हमारी फाइनल लुक अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दें प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें थैंक यू अस्सलाम वालेकुम